बापू नगर। जो हमारे पास आप ट्रीटमेंट के लिए आए हैं, क्या समस्या थी आपको? खांसी बहुत तगड़ी थी। कितने दिन से लगभग? कम से कम 10-15 साल से। 10-15 साल से? हाँ जी। अच्छा, कहीं से आराम मिला आपको अब कहीं दवाइयों ना, से? मैं एम्स में देखा, बनारस BHU में देखा, हाँ। बहुत डॉक्टर भी दिखाए, कहीं आराम ना मिला। तो यहाँ कैसे पता लगा आपको ये यहाँ ट्रीटमेंट? कोई कंपनी में एक लड़का काम करता था, हम्म। वही मेरे को बताया, तो मैं आया, जी। तो वही लेके आया। तो 2 दिन जो ट्रीटमेंट चला आपका, तो अब कितना रिलीफ है? मुँह से झाग भी आता था हाँ वो जी, लो। पानी जैसा? हाँ जी, हाँ जी। ये 24 घंटे खांसी सुबह शाम ज़्यादा होती थी, हाँ रात जी। को भी दिन को भी हाँ जी, हाँ जी। कोई आराम नहीं मिलता था। कोई आराम ना मिलता। जो 2 दिन आपका ट्रीटमेंट चला, इसमें कितना रिलीफ है आपको? बहुत आराम है जी, अच्छा, बहुत हमारी आराम। समझ में 70-80% आराम होगा। हाँ जी, 70% तो लगभग है ही 2 दिन के ट्रीटमेंट में। हाँ जी, हाँ जी। तो ये ट्रीटमेंट इसमें कोई दवाई गोली तो नहीं थी, इंजेक्शन वगैरह? कुछ नहीं। क्या ट्रीटमेंट किया है? ट्रीटमेंट क्या किया आपका? कुछ नहीं, ये सब बाने थे। हाँ, अच्छा। और इसको पंचतत्व बोलते हैं। हाँ, तो